गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ अनामिका। आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और हेल्दी होंगे। जैसे कि आजकल हम रोज़ ही कुछ ना कुछ प्रॉब्लम से डील कर रहे हैं। कोविड आया, फिर नॉर्मल सिचुएशंस भी होती हैं, इसमें वेदर चेंज होता है, हमारे डे टू डे लाइफ में कुछ ना कुछ छोटी मोटी बीमारियां लगी ही रहती, जैसे कोल्ड हो गया, कफ हो गया, इस टाइप की कुछ बीमारियां लगी ही रहती हैं। सो इस चीज़ से रिलीफ पाने के लिए मैंने कुछ ऐसा पाया है अमेज़ॉन पे, जिसको मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। और इसको मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया है और मैं आपके साथ ही इसको ट्राई करूँगी और आपको बताऊँगी ये यूज़फुल है या नहीं है, इसके क्या एडवांटेजेस हैं, किसके क्या डिसएडवांटेजेस हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो गाइस, आज मैं बात करने वाली हूँ डाबर हनी टच हॉट सिप आयुर्वेदिक काढ़ा की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो ये रहा वो पैकेट, येलो एंड रेड कलर का, जैसे डाबर के हनी का और हनी टच सिरप का भी कलर है, लगभग यही रेड एंड येलो। वो इस तरह से कार्डबोर्ड बॉक्स में ये आता है। इसमें 30 सैशेज हैं, छोटे छोटे पाउचेस हैं इसमें 30। तो मैंने अभी तक ट्राई तो किया नहीं है, मैं इसको ट्राई करके ही बताऊंगी ये कैसा है, इसका टेस्ट कैसा है, ये यूज़फुल है या नहीं है। बाकी इसकी पैकेजिंग की बात सबसे पहले करते हैं। तो यहाँ पे ये सीड लगा हुआ है इसमें डाबर का, तो इसको खोल के देखते हैं। ये देखिए, इसमें ऐसे 30 पैकेट्स हैं। इस तरह का एक पैकेट है ये। मैं इसकी फ़ोटो साइड में लगा दूंगी सो दैट आपको क्लियरली समझ आ जाए। ये देखिए, यहाँ पे इस मेंशन की गई है फ़ोटोज़, कुछ यहाँ पे इसके बारे में कुछ डिटेल्स दी गई हैं। देन यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स हैं, यहाँ पे इसके इंग्रेडिएंट्स मेंशन हैं। तो यस, पैकेजिंग तो ठीक है इसकी। और ये मेंशन करता है कि दिस इज़ एन आयुर्वेदिक रेमेडी फॉर कफ एंड कोल्ड। तो और ये क्या बोलता है कि इसमें तुलसी है, शुंठी है, काली मिर्च है, मुलेठी है, एंड इसमें रॉ शुगर भी है, इसमें हनी भी है, इसमें धनका भी है, जो शायद धनिया का एक फॉर्म होता है, सूखी धनिया का, मसाले वाली धनिया का। तो इसमें इस टाइप की 15 हर्ब्स इसमें मेंशन है, इसमें मिक्स हैं इस काढ़े में, जो हमारे थ्रोट को ठीक करती हैं, कफ एंड कोल्ड से रिलीफ दिलाती हैं। अगर हमें स्नीजिंग की प्रॉब्लम हो रही है तो उससे भी हमें रिलीफ दिलाएगा ये, एंड हमारे सोर थ्रोट को भी ठीक करता है। तो ये कितना बेनिफिशियल है वो तो बाद में पता चलेगा। और साथ ही साथ ये बोलता है कि ये हेल्प्स बूस्ट इम्यूनिटी, यहाँ पे मेंशन है कि इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। और इसके बारे में एज सच और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, बस इतना ही ये बोलता है। और गाइज, ये मैंने अमेज़ॉन से मंगाया था। वैसे तो इसकी MRP 300 रुपीज़ है, लेकिन मुझे उसमें 280 के अराउंड मिल गया था ये पैकेट। तो आप ये वहाँ से चाहो तो ले सकते हो, मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। बाकी तो टेस्ट करके पता चलेगा कैसा है ये। चलिए एक पैकेट खोल के देखते हैं। मैंने इसमें बहुत थोड़ा सा निकाला है, ये कुछ ग्रैन्यूल्स टाइप का है, सारे हर्ब्स के मिक्स का, जैसे थोड़ा सा कुटी हुई चीनी का टेक्सचर होता है ना, सेम वही टेक्सचर है इसका। इसकी जो स्मेल है, थोड़ा जिंजर टाइप की स्मेल है। इसमें जिंजर तो है ही, सोंठ जैसा स्मेल करता, सेम वैसी स्मेल इसकी है। बाकी तो स्मेल नहीं आ रही, सोंठ की स्मेल ज़्यादा आ रही है, तो मुझे ऐसा लग रहा है सोंठ इसमें शायद ज़्यादा होगा। चलिए देखते हैं इसमें जितनी भी हर्ब्स हैं उनकी परसेंटेजेस क्या क्या है। तो इसके जहाँ पे इंग्रेडिएंट लिस्ट दी गई है वहाँ पे इन्होंने मेंशन किया गया है कौन सा हर्ब कितने ग्राम का डाला गया है। उस हिसाब से अगर देखें तो इसमें शारकरा, जो मतलब शक्कर होती है, दैट मीन्स रॉ शुगर जो होती है, उसका परसेंटेज सबसे ज़्यादा है। इसमें 94.4 ग्राम, मतलब पर 100 ग्राम में 94.4 ग्राम, दैट इज़ 94.4% ऑफ शुगर इसमें है। तो ये शुगर लेवल को देखा जाए तो ये उतना बेनिफिशियल, उतना हेल्दी नहीं होता। अगर आप उसको इग्नोर करना चाहते हो तो उसके बाद दिस इज़ गुड, जिस हिसाब से इसके इंग्रेडिएंट हैं।
पीना कैसे है इसे, बिल्कुल इजी। आप 1 कप गर्म पानी लीजिए, दैट इज़ 100 ml आपको लेना है, या फिर आप घर में चाय लीजिए 1 कप, उसमें पूरा 1 सैशे मिक्स करिए और पी लीजिए। वेरी सिंपल, कोई झंझट का काम इसमें है ही नहीं। जैसे जो नॉर्मल काढ़ा हम घर पे बनाते हैं उसमें बहुत कुछ चीज़ें पड़ती हैं, सब कूटो एंड डालो, फिर उसको उबालो, बहुत टाइम भी कंज्यूम होता है। इसमें इतना ऐसा सच नहीं, आप चाय लो, मिलाओ और पी लो। बट आपको ये ध्यान रखना है कि जो चाय या पानी है वो गर्म होना चाहिए, इतना होना चाहिए कि जब आप पियो तो आपको यहाँ गर्म फील हो, अदरवाइज ये उतना बेनिफिशियल नहीं होगा। तो आप इस तरह से इसे कंज्यूम करिए। इसका टेस्ट कैसा है ये मैं अभी आपके साथ ही ट्राई करूंगी इसको, और आपको बताऊंगी कैसा टेस्ट है। मैं दोनों के साथ ही ट्राई करूंगी, चाय एंड पानी, तो आपको मैं उसके बारे में बताऊंगी। तो गाइस चलिए हॉट सिप को ट्राई करते हैं। तो मैंने यहाँ ले लिया है गर्म पानी, और साथ ही साथ मैंने ली है गर्मा गर्म चाय, आपको दिख रही है। चलिए मैं आपको साइड में इसका व्यू दे दूंगी। गाइज मैंने दोनों चीज़ें थोड़ी थोड़ी ली हैं सो दैट ये वेस्ट ना हो। तो मैंने जितना पानी चाहिए था उसका आधा पानी लिया है। चाय भी मैंने बहुत कम ली है क्योंकि मुझे दोनों का ही टेस्ट करना है कि किसमें ये काढ़ा कैसा लगता है पीने के लिए। तो मैं दोनों में थोड़ा थोड़ा मिक्स करूँगी, मतलब हाफ इसमें और हाफ उसमें। ठीक है, चलिए मिक्स करते हैं। पहले मैं इसको थोड़ा और फाड़ लूँ, स्पून में डालते हैं। ये मैंने लिया स्पून, इतना मैं मिक्स करूंगी अपनी चाय में। दिख रही है आपको क्वांटिटी, ये मैं इसमें मिक्स करूंगी। लेट्स ट्राई। बिल्कुल सोट वाली स्मेल है। बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। यहाँ पे जब भी जाता है ना आपको थोड़ा सा जो मसाले खा के चुभन सी होती है ना वो हो रही है, जो हमारे सोर थ्रोट को बहुत ज़्यादा रिलीव करती है। यस, दिस इज़ वेरी गुड। टेस्ट वाइज भी बहुत अच्छा है, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। चलिए अब चेक करते हैं वाटर में। तो जितना ये रिमेनिंग है ना मैं सब ये पानी में डाल दूंगी। कलर इसका कुछ ग्रीन टी वाला नहीं है। नॉट बैड। अगर आपको थोड़ा सा तीखापन, मसाले का तीखापन कम पसंद है तो आप चाय में पीजिए तो बैलेंस हो जाता है कि उसमें मिल्क होता है। और अगर आपको नॉर्मल लगता है तीखापन मसाले का तो आप पानी में पी सकते हो। दोनों का टेस्ट अच्छा है, टेस्ट बिल्कुल भी बुरा नहीं है, आप दोनों में ट्राई कर सकते हो। यस गाइज, यू कैन ट्राई इट बिल्कुल। और चाय पानी में पियो, चाय में पियो, दोनों में इट इज़ वेरी गुड। टेस्ट भी अच्छा है और बहुत लाइट है, आपको बहुत ये हैवी सा फील नहीं होगा आपके टंग बट पे भी, और आपके थ्रोट में भी बिल्कुल हैवी फील नहीं होगा। बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, बहुत सही चीज़ है। और आयुर्वेदिक है ना, तो सबसे अच्छी बात ये होती है फ़ायदा नहीं करेगी तो आपको कुछ प्रॉब्लम भी नहीं देगी। ये अच्छी चीज़ होती है आयुर्वेदिक चीज़ों की। एज अ ट्रस्टेड ब्रांड है तो यू कैन ट्राई इट। तो यस, मेरी तरफ से इट इज़ ओके। ठीक है, तो अगर आप इसको परचेज करना चाहते हो तो प्लीज सी द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो एंड डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। माई इंस्टा ID इज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो। एंड प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियोस को लाइक करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको शेयर करिए। और आपको कोई भी क्वेरी हो, कोई प्रॉब्लम हो, कोई भी इशू हो तो प्लीज़ नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।